राधे राधे दोस्तों। ठंडी का मौसम शुरू हो गया है और सबको सर्दी जुकाम या वायरल लगा रहता है। इसी के लिए आज मैं आपको टेस्टी और फास्ट रेमेडी बताने जा रही हूँ, जिससे आप अपने जुकाम खांसी को आसानी से बहुत जल्दी भगा सकते हैं और डेली यूज में भी पी सकते हैं। वैसे तो इसके कई सारे फायदे हैं, लेकिन मैं आज आपको इसके जुकाम के लिए बनाने जा रही हूँ। के लिए मैंने अपने पतीले में 1 कप पानी डाल रखा है, उसमें डाल रखा है 1 चम्मच शहद। अब हम उसमें डालेंगे 1 ढक्कन चाय की पत्ती, 1 क्रश किया हुआ तुलसी का पत्ता और अपने इस पानी को हम आधा होने तक खौलाएंगे। इसमें डालेंगे 1 दाना काली मिर्च, और अब हम गैस की फ्लेम को धीमा कर देंगे। अब हम इसमें डालेंगे हाफ लेमन जूस, आप देख रहे हैं चाय का जो कलर है वो चेंज हो गया। अब इसको 2 मिनट के लिए खौलने देंगे। और जैसे ही पानी आधी कप रह जाएगा, हम अपनी फ्लेम को बंद कर देंगे और गुनगुना से 1-1 सिप कर पी लेंगे। आप देखेंगे एक ही ड्रिंक में आपके जुकाम का 50% तक आराम आपको मिल जाएगा। बच्चे भी इसको आसानी से पी सकते हैं। राधे राधे।